आई के सुनत जागती मेल हुंदा साधु मांगा सती होई के सुनत जागती मेल हुंदा साधु मांगा असी निर्मलो उदासी सिख सारे पुत्र महापुरशां दी आपां वर्षी जिन्हां दी याद अज मना रहे हां साडे बहुत ही सत्कार जो श्रीमान श्री श्री स्वत ब्रह्मलीन बाबा बीरमदास जी महाराज सिद्ध समाधां वाले श्रीमान श्री श्री स्वत ब्रह्मलीन मन चेतन दास जी महाराज श्री श्री स्वत ब्रह्मलीन मन निर्बल मुनि जी महाराज अते श्री श्री स्वत मन ब्रह्मलीन मत गंगा दास जी महाराज अते जिन्हां दी अज पहली वर्षी है जिन्होंने इस स्थान पर बड़ी सेवा की श्री मानिक स्वत ब्रह्मलीन मत बलदेव दास जी महाराज इन्हां सारे महापुरशां नूं याद करते हुए साढ़े सत्कार जो निम्रता त्याग की मूर्त साढ़े छोटे गुरुपाई श्री मानिक स्वत मत लखविंदर दास जी महाराज ਤੁਹਾਡੇ ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕੀਰਤਨ ਹਰੀ ਜਸ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਵੱਡੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਰੱਬੀ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਭਗਤੀ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਬੀਜ ਬੀਜਣ ਦੀ ਵੱਖਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਬੈਠ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨਾ ਬੜੇ ਸਮਾਗਮਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਬੜੇ ਇਕੱਠਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਤਾ ਭੈਣਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਇਕਾਗਰ 'ਚ ਤੋੜ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਉਹਦਾ ਆਨੰਦ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਕੀਰਤਨ ਅਤੇ ਮਾਈਆਂ ਆਪਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਪਈਆਂ ਤਾਂ ਕੀਰਤਨ ਅਲੱਗ ਛੇੜ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰੀ ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ ਭੈਣਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਆਣਪ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸੰਸਥਾਨ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ ਦੀ ਦਾਤ ਦੰਗਾ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਬੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨੇਬਰੇ ਵੀ ਚੜ੍ਹਨ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਸੋ ਸੱਜਣੋ ਇੱਕ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਤ ਬਲਦੇਵ ਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਮੌਕੇ ਮਾਤ ਲਖਵਿੰਦਰ ਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਦੀ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਰਸਮ ਪਗੜੀ ਹੋਈ ਸਾਰੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰ
ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੰਤ ਵਿਵੇਕਾਨੰਦ ਜੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਸਹਿਯੋਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਭਾਈ। ਪਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਆਉਣੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਦੇਖ ਕੇ ਮਨ ਗਦਗਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਹੋਈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਉਦਾਸ ਸਿੰਘ ਭੇਕ ਨੇ, ਖੜਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਧੂ ਸਮਾਜ ਨੇ, ਨਗਰ ਪੰਚਾਇਤ ਨੇ, ਨਗਰ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੰਤ ਵਿਵੇਕਾਨੰਦ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਖਵਿੰਦਰ ਦਾਸ ਨੂੰ ਸੌਂਪੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਬਖੂਬੀ ਨਿਭਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਟੈਂਟ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਯਾਦ ਹੋਣਾ, ਮੇਰੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਦ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅਗਲਾ ਸਮਾਗਮ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਸ਼ੈੱਡ ਪੈ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੇਖੋ ਸ਼ੈੱਡ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ। ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਦੀ ਕਮੀ ਸੀ, ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਹਜੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਅਧੂਰੇ ਕੰਮ ਨੇ, ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਅਗਲੇ ਵਰਸ਼ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਿੱਖ ਸਮਾਧਾਂ ਵਾਲੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ। ਵੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲਖਵਿੰਦਰ ਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੇਮ ਅਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਸਾਡੇ ਸੰਤ ਵੱਲੋਂ, ਇਹਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਸਿੱਧ ਹੋਇਆ। ਇਹਨੇ ਵੀ ਉਹੀ ਪ੍ਰੇਮ ਉਹੀ ਸਤਿਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਮਾਣ ਹੈ। ਸੱਜਣੋ, ਪ੍ਰਤੱਖ ਨੂੰ ਉਧਾਰਨਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੁੱਤਰ ਸਪੁੱਤਰ ਤੇ ਕਪੁੱਤਰ ਤਿੰਨ ਕਿਸਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਚੇਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ। ਕਪੁੱਤਰ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਜਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਢਹਿੰਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੈ ਜਾਤ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਨਮਾਨ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਉਹਨੂੰ ਕਪੁੱਤਰ ਕਹਿੰਦੇ, ਕਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਵੈਰੀ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਜਨਮ। ਦੂਸਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪੁੱਤਰ ਦੀ, ਕਪੁੱਤਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਤਰ। ਪੁੱਤਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਨਮਾਨ ਹੈ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਵਧਾਵੇ ਨਾ ਘਟਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਜਿਹਾ ਰੱਖੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਪੁੱਤਰ, ਜਿਹੜੇ ਸਪੁੱਤਰ ਬਿਰਲੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਰਲੇ ਮਾਂ ਬਾਪਾਂ ਦੇ ਹੀ ਜੰਮਦੇ ਆ। ਸਪੁੱਤਰ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਰ ਗੁਣਾ ਵਧਾ ਦੇਵੇ, ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗੁਆਂਢ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਚਾਰ ਗੁਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੋਰ ਵਧਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਸਪੁੱਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੁੱਤਰੀ ਪੈਦਾ ਹੋਣ, ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਸਥਾਨ ਨੂੰ ਸਪੁੱਤਰ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਤ ਲਖਵਿੰਦਰ ਦਾਸ ਜੀ ਮਿਲੇ। ਸੱਜਣੋ, ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਰਕੇ ਵਧਾਉਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਮਨ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਇਆ, ਅੱਜ ਗਦਗਦ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਰੂਪ ਰੇਖਾ ਵੇਖਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੇਖਿਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਹਿਯੋਗ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੇਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਧਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ, ਉੱਥੇ ਬੜੇ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਆਏ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਉਦਾਸ ਸਿੰਘ ਪੰਚਾਇਤੀ ਖੜ ਦੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਵੀ, ਸਾਡੇ ਮਾਂਜਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਪਰ ਅਚਾਨਕ ਕਿਉਂਕਿ ਚਤੁਰਮਾਸਾ ਹੁੰਦਾ ਜਮਾਤ ਦਾ, ਉਹ ਚਤੁਰਮਾਸਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇਹਰਾਦੂਨ ਸੀ, ਦੇਹਰਾਦੂਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਮਾਤ ਜਿਹੜੀ ਨੀਲਕੰਠ ਗਈ ਸੀ, ਨੀਲਕੰਠ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਜਮਾਤ ਦਾ ਸਾਡੀ ਸਾਧੂ ਜਿਹੜੀ ਮੰਡਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ 12 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਗਰ 'ਚ ਵੀ ਆਈ ਹੋਊਗੀ ਤੇ ਆਊਗੀ ਵੀ, ਤੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹਰਿਦੁਆਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਕੱਲ ਹਰਿਦੁਆਰ ਪ੍ਰਸਥਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੱਲ ਹਰਿਦੁਆਰ ਸਾਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਜਮਾਤ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਮਾਤ ਅਖਾੜੇ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੱਜਣੋ ਸਾਰੇ ਮਹੰਤਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ, ਸਾਰੇ ਮੁਕਾਮੀਆਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ, ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਉੱਥੇ ਹੋਣੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੂਪ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਈ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸ਼੍ਰੀ ਮਹੰਤ ਮਹੰਤ ਮਹੇਸ਼ਰ ਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼੍ਰੀ ਮਹੰਤ ਮਹੰਤ ਰਘੂ ਮੁਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ, ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਨ ਮਹੰਤ ਦੁਰਗਾ ਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਨ ਮਹੰਤ ਅਦਵੇਤਾਨੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਚਾਰੇ ਮਹੰਤ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਠਾਰੀ ਮਹੰਤ ਮਹੰਤ ਦਮੋਦਰ ਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਈ ਹੈ। ਤੋਂ ਸਮਾਗਮ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਪੁਸ਼ਪਾਂਜਲੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਪਊਗਾ, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਦੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਖੁਦ ਨਾ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੇ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਆਏ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਵਚਨ ਪ੍ਰਵਚਨ ਸੁਣਿਆ, ਤੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਵੀ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਮਹੰਤ
ईश्वरानंद जी महाराज, ईश्वरदास जी महाराज, फत्ता मालू जी वाले, मैं उन्होंने बेनती करांगा कि 10 मिनट के लिए जी अपनी श्रद्धांजलि है, पुष्पांजलि है, तो अपने विचार ने तुहाडे नाल सांझे करनगे, क्योंकि सही 12 बजे जी अपनी स्टेज की आप समाप्ति कर देनी है, तो अरदास बेनती करा देनी है। अपने को 30-35 मिनट ने महापुरशां दे वचन सुनने लिए, मैं बेनती करांगा कि जिहड़ा भी मेरा माई भाई जिहड़े तां सेवा करदे सेवा करो, जिहड़े इधर उधर वैसे तुरे फिरते आके पंडाल इक जगह बैठ जाओ, अकागर जितिया कर लो, एवें ना इधर उधर तुरो, क्योंकि सारे की जी बेनती है वो हल्दी है। सो बेनती साडे बहुत ही सत्कारयोग श्री मान महंत ईश्वरदास जी महाराज 10 मिनट के लिए जी अपनी वचना तुहाडे नाल साझे करन। इको अंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सर्वं गुरु प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। सारे जाने एक बारी नाल नाल बोलो, ज्यादा कर दिता हो। इको अंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभन गुरप्रसाद जप आद सत जुगाद सत है भी सत नानक होसी भी सच। इको अंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभन गुरु प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। ओम पूर्ण मदे पूर्ण मिदम पूर्ण अक पूर्ण मुदच्यते पूर्ण स आए पूर्ण मादाय पूर्ण मेवाय वशिष्यते। ओम गजानन भूत गणादि सेवतं कपिल वाजं भूपद जार भक्षणम उमापित शोक विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजं। ध्यान व्यास वसि कीर्तन मनसा तनिर्गुण निष्क्रियम ज्योति किंचन योगनो यदि परम पश्यन्ति पश्यन्तु ते अस्माकं कुंता देव लोचन चंत कारण आय वाचरम कालंदी पुलिनोदरे के मपी जनीला महोधावती जाव नरंजन मंजम पुरुषम जरंतम सजंते अमीन किले जगत सुपुरतम तावद वलातु धावती हंत हंतरे में गोप से को अपी शिशुरंजन पुंज मंजू। नारायण नमस्त कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवी सरस्वती व्यासं ततो जय मधीर जेतु जय मधीर जेतु जय मधीर जेतु। एक दिन मैंडे सतगुर पासों प्रेम सुराही पीती भाग साडे लिखी फकीरी सो मस्तक धर लीती पिछला जन्म अकारत होया हर की भगत न कीती आगे समझ चलो गंद लाला पासै जो बीती सो बीती। औखी काटी मुश्किल पेंडा जिथे पंडित पहुंच ना सके
ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਅਸੀਂ ਨਵਾਣੇ ਜਿੱਥੇ ਪੈਣ ਸਹਨ ਤੱਕੇ ਵਿੱਚ ਸਮੁੰਦਰ ਵਗਣ ਲਹਿਰਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੇ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪੀਂਦਾ ਨਾਮ ਸਾਈਂ ਦਾ ਤੇਰੀ ਲਹਿਰ ਉਮਰ ਦੀ ਵਗੇ ਸਾਡੇ ਤੈ ਮਨ ਦੇ ਬੁਰੀ ਚੱਲੇ ਪਾਣੀ ਅੰਗ ਆਇਆ ਬੰਦਾ ਦੂਰੀ ਵਿੱਚ ਵੱਤ ਸੁਣੀ ਬੰਨ ਮਲਕਲ ਮੌਤ ਜਾਂ ਆਪਸੀ ਸਭ ਦਰਵਾਜੇ ਪੰਨ ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਭਾਈਆਂ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਬੰਨ ਦੇਖੋ ਬੰਦਾ ਚੱਲਿਆ ਚਲੋ ਜਣਿਆ ਦੀ ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰ ਜੋ ਪਤਿਤ ਪਾਵਨ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਜਾਹਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਚਵਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਆਓ ਕਰੀਏ ਰਸਨਾ ਪਵਿੱਤਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਔਰ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸੰਤ ਸਮਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਸ੍ਰੀਮਾਨ 108 ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਬਲਦੇਵ ਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੀ ਇਸ ਬਰਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇਣ ਲਈ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਸਾਡੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਭੇਕ ਭਗਵਾਨ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੂੰ। ਜਿਸ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦਾਨ ਦਿਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਦਾਨ ਬਖਸੋ ਚੁੱਪ ਦਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਮਾੜੀ ਜੀ। 5-7 ਮਿੰਟ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਮੈਂ 3-4 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਮੈਂ ਖਾ ਗਿਆ, 5-7 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਲਗਾਉਣਾ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਇਕਾਗਰਤਾ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਓ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਚੁੱਪ ਦਾ ਦਾਨ ਬਖਸੋ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਆ ਕਰੋ ਮਾੜੀ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਬਚਨ ਇਹ ਮਹਾਨ ਬਾਣੀ ਜਿਸ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਦੇ ਜਵਾਨ ਸਨ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗੂੜਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਦੁਨਿਆਵੀ ਪੱਖ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਬਰਸੀ ਉਹ ਆ ਜੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਪੱਖ ਕਦੀ ਨੂੰ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀ, ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰਹਮ ਤੱਤਵ ਕਰਨੀ ਨੂੰ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰਦੇ ਨਾ, ਇਹ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਵਿਸ਼ਾ। ਔਰ ਇਹ ਉਹ ਵਿਸ਼ਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੂਰਨ ਤੌਰ ਤੇ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵ ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਸੰਸਾਰੀ ਤੱਤ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਫਿਰ ਇਹ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਹੈ। ਸੰਸਾਰੀ ਤੱਤਵ ਉਹ ਤੱਤਵ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਸੈਕਿੰਡ ਬਦਲਦਾ, ਔਰ ਬ੍ਰਹਮ ਤੱਤਵ ਉਹ ਤੱਤਵ ਆ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਦੇ ਕਦੇ ਨਾ ਬਦਲਣ ਵਾਲਾ ਤੱਤ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆ। ਇੱਕ ਉਹ ਅੰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਏਕਾ ਵੱਖ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਓਂਕਾਰ ਸ਼ਬਦ ਵੱਖ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਏਕਾ ਉਹ ਵਸਤੂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਵੀ ਮਹਾਂਪ੍ਰਲੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਮਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਬਦਲਣ ਵਾਲਾ ਅਖੰਡ ਤੱਤ ਵਾ, ਉਹ ਕਦੇ ਨਾ ਜੰਮਦਾ ਨਾ ਮਰਦਾ। ਓਂਕਾਰ ਸ਼ਬਦ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹੋ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜੀ ਪੂਰਨ ਤੌਰ ਤੇ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਉਹ ਓਂਕਾਰ ਸ਼ਬਦ ਆ। ਓਂਕਾਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਘੁੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜੀ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਨਮ ਓਂਕਾਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਘੁੰਡੀ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਇਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰਹਮ ਤੱਤਵ ਦੀ ਘੁੰਡੀ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ, ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਘੁੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਪਿਛਲੇ ਜਨਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ
परमेश्वर ने तुहानू माता पिता भैन भरा जमीन जायदाद दोस्त मित्र बाल बच्चे वो दूसरी घुंडी दे विच भगवान विष्णु बैठे ने जिन्होंने वो दिता सानू सारा संसारी तत्क भंडारी तत्ता गया ये उन्होंने भंडार चो पालना करते ने विष्णु भगवान जी। तीसरी घुंडी खुली आ गई वो खुली घुंडी दे विच साडा श्वास जा रहा हर सैकंड जा रहा जिन्हों असीं मौत कहते हैं। मौत कितों आउंदी नहीं हैगी, मौत का कोई स्वरूप नहीं है, मौत हर सैकंड हो रही है, श्वास जा रहा मौत जा हो रही है। एक संसारी एक भंडारी एक लय दीवान, लय करना समाप्त करना। सतगुरु जी बचन करते ने जदों ये माता के पेट के पंजवें महीने के अवस्था होंगी है ना, एक गंभीर गल है ध्यान दो थोड़ा जा अगे भी पिछों आवाज आई जाती है कोई सेवादार कृपा करो मैडम ये कदे कदे मिलते होंगे ने इदा भी मिलते होंगे मैं तुम दसा ये जेकर ध्यान ना दिता जाए फिर वह ज्यादा दोष मैनू लगेगा क्योंकि चज की दुकान से सौदा बेचना ठीक बहुत नहीं हूँ होंगे जे वधिया उस सौदा में किसी ने पिड़का कोई पले पै जाए ना मैनू भी फुल मिल जू तुहानू भी फुल मिल जूगा कोई गल पले पै जाती होंगी है। जदों पंजवें महीने के अवस्था ना जी उदो इन अठ धातुआ लगिया होंगे ने शास्त्र का प्रमाण आ सतगुरों का प्रमाण आ उही गल लिखी आ पंच प्रवान पंच प्रधान पंचे पावे दरगह मान पंचे सोने दा राजन पंचा का गुर एक ध्यान अष्ट धातुआ कहड़िया ने इनू शब्द लग्या स्पर्श लग्या रूप लग्या रस लग्या गंध लगी मन लग्या बुद्धि लगी अहंकार लग्या उदों इहदा पूरा सबूत नहीं शरीर होया वा हुंदा गुथले जी दे उहदे ते हुंदा पंजवें महीने दे विच इहनू प्रातम ज्ञान बहुत ज्यादा हुंदा उस समय क्योंकि आत्मा लग चुकी हुंदी है एक हजार जन्म का ज्ञान हुंदा उस टाइम इस जीवात्मा नूं और माता की खुराक के द्वारा ये अंग पैर सबूत होने होंगे ने फिर इन्हें संसार के आना हों जदों तक यदा समा हों जन्म लैन का उदों तक वो माता की खुराक की दृष्टि इन्नी ज्यादा वो प्रभाव करती है कि जन्म लैन वेले सत जन्म का ज्ञान रह जाता वो इन्ना असर करता संसार का आना जरा उन्होंने सत जन्म का ज्ञान होंगे इस जीवात्मा जदों ये संसार के उत्ते आ जदों ये जन्म लैंदा दाई दे हथ लगते ने उदों इहदा चार जन्म का ज्ञान उदों हो जाता इहनू तीन जन्म का ज्ञान रह जाता उस दिन जिस दिन यह जीवात्मा जन्म लैंदी आ उह सत दिन रहिंदा इहनू ज्ञान सतवें दिन आके जिहनू असीं कहिंदे आ वी ब्यो माता माइयां दा प्रचलित सलदा ब्यो माता कहिंदे ने तुसीं है वैसे वो प्रकृति आ जदों ये प्रकृति नाल जड़ता दे नाल जुड़ जाएगा उस टाइम वो प्रकृति दे नाल जदों जुड़ जाएगा ना फिर सतवें दिन इहदा पिछले हिसाब किताब देखा जाता जीवन का जदों पिछला हिसाब किताब देखता फिर वो ब्यो माता इस जन्म के इहदे कर्म लिखती आ भी इहनें किन्ना बढ़ना किन्ना घटना किन्नी इहनें प्रगति करनी आ तरक्की करनी आ कैसे इहदे कर्म के बाल बच्चे ने वह सारा कुछ उस दिन लिखा जाता। सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज इस चीज नूं दर्शाउंदे ने जप जी साहब दे विच जी जात रंगा के नाम सब ने लिखिया गुरी कलाम वो सारयां दा लेखा जोखा लिखदी आ इहो लेखा लिख जाणा कोई कहिंदे होर नहीं कोई लिख सकदा इहो लेखा लिख जाणा कोई लेखा लिखिया कीता होए कहिंदे जिहड़ी स्टैंप उहने लाई आ उह होर दूसरी नहीं हो सकदी लेखा लिखिया केता होए केता कान सवाले रूप केती दात जाने कौन दूत कीता पसाओ एको कवाओ तिस्ते होए लख दरियाओ एक अलक भलक झलक दे विती सारा कुछ रखिया वा परमेश्वर का कुदरत कवण कहां विचार जे जान के भी कोई किसी नूं माड़ा मोटा पता भी लग गया ना भी शायद मैनूं पता लग गया मूर्खता ही आ क्योंकि इथों दे आला बंदा उथों दे जा अनजाण बंदा जाण हार नहीं पछाण सकता परमेश्वर को फिर भी वह मूर्ख कटाई है जो कोई सोचता भी मैंने पछाण लिया ये पछाण नहीं हो सकती जे वो देखा जाए
यह गुरु ग्रंथ साहिब महाराज बनी, यह बाणी बनी, यह कोई अखर भी नहीं, यह कोई जानण का विशा भी नहीं, यह कोई पहचानण का विशा भी नहीं, यह कोई पुठे लटकण का भी विशा नहीं, यह किसी भजन तपस्या का भी विशा नहीं, यह भुखे मरण का भी विशा नहीं। यह वो विशा जब आ रांझा सीधा होके मन जूना है फिर समझ च पैंदी आ, मने की गल कही ना जाए जे को कहे पिछे पछताए। जितनी देर संसार दे विच पदार्थां दे उत्ते दृष्टि जुड़ी हुई है उतनी देर इस नूं समझना बहुत औखा। आओ समा मेरा हो गया, समा सीमित। आप जी का बहुत बहुत धन्यवाद। संत बाबा बलदेव दास जी नूं मेरा यही श्रद्धा ते सत्कार है। मैं तुहाडे वल्लों भी जितनिया भी रूहां आईआं ने, जितनी भी संगत आई आ, सब का कर्म कदम सतगुरां दे लेखे। इसे तरह अपनी बुद्धि बनी रहे, महापुरशां दे स्थान दे नाल जुड़े रहो ते इह महापुरशां नूं अज दा श्रद्धा दे फुल मैं भेंट करदा। कोई वध घट अखर बोलिया गया होवे, कोई उच्चा जीवन बोलिया गया होवे, जां किसे नूं ना पसंद आया होवे वी शायद झूठी बोलदा होऊगा, ठीक है जी, क्योंकि गूढ़ विशा घट समझ जाऊंदा हुंदा। आओ बुलाइए फतेह, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद साढ़े बहुत ही सत्कारयोग मानदेश्वर दास जी महाराज जी का, जिन्होंने जीवन का तुहानू आसरे टीचा की है उसके बारे संखेप दे विच तुहानू जानना चाहिया। तो तुसी बड़ी एकाग्रता नाल उन्होंने जिहड़े वचन उन्होंने सरवण किया। सजणों जदों इंसान का जन्म होंदा ना, जन्म तो पहले हरेक नूं पता है कि जिहड़ा जीव है वह मां के पेट दे विच उल्टा लटकिया होंदा, उल्टा होंदा है। तो उस मौके वो जरूर ये लेलड़ियाँ करता है, परमात्मा जो प्रार्थना करता कि सच्चे पातशाह मैनू इस कणक के द्वार चो कढ़ दे, जो मैं धरती पर वाजा मेरा जन्म हो गया ना, मैं तेरा नाम लूंगा, तेरा सिमरन करूंगा, तेरी भजन करूंगा, तेरी धूमदान करूंगा, होर कभी कोई नहीं करता। पर जो इतने आ जाता है, जन्म हो जाता है, फिर माया ने यह जाल वो आले दुआले बना देंदी है, यह जहाँ देखोगे माया जाल पसारिया पीतर चूर माया ने, माया के जाल के इंसान इन्ना फस जाता है, आ मेरी धी, आ पुत, आ बाप, आ चाचा, आ ताया, आ बेटी, इन्नी उन्होंने मंगता हो जाते हैं। संसार के असली टीचा जो स्पर्शता परमात्मा ने किया हुआ वादा होंगे, जोड़ा किया हुआ संकल्प है वो तो भुल जाता है, यही साढ़े दुख का कारण है। मैं नहीं कहता कि धिया पुतों को प्यार न करो, ये नहीं कहता कि धिया पुतों का निरंतर नहीं, उन्होंने भी जरूरी है, पर जिन्हें जिन्हें आसान दिते है, जिन्हें इन्ना सुंदर शरीर दिता है, आ देखने अखा दतिया ने, खाने जीभ दिती है, चलन पैर दिते है, तो भी शुकराना करने के लिए घड़ी तो घड़ी जरूर सिमरन करिए, भजन करिए, बंदगी करिए। शरीर को जिदा सजनों इनू रिष्ट पुष्ट रखने के लिए ना खाण पीण की जरूरत होंगी है, जे पानी ना पियोगे ता भी शरीर का नुकसान होगा, भोजन ना खाओगे ता भी शरीर का नुकसान होगा, क्योंकि जेकर तुसीं चीज़ां छड्ड दोगे तुहाडा शरीर कमजोर पै जांदा है। कमजोर शरीर दे विच की होंदा, किसे काम करन नूं हिम्मत नहीं रहिंदी, चलण फिर तों भी आरा हो जांदा है। ऐसे तरह शरीर के नाल एक होर सूक्ष्म जिहड़ा तुहाडे नाल पैदा होया उहनूं भुलना चाहिया करो, उन्होंने भी याद रखा करो, वह की है वह आत्मा है जी थोड़े शरीर के नाल पैदा हुई है, आत्मा को आत्मा की खुराक भी दिया करो। आप जिम्मे शरीर को तंदुरुस्त रखने वास्ते भोजन पानी दुध दही फ्रूट की जरूरत है, उस तरह जी आत्मा है यू जीवित रखने वास्ते, इनू जिंदा रखने वास्ते सिमरन भजन बंदगी तपस्या पुन दान ये वास्ते जरूरी है। जेकर शरीर को तंदुरुस्त रख दो तो शरीर रुष्ट पुष्ट है, सोहना लगता है। इसे तरह परमात्मा ने जिहड़ी तुहाडे नाल जोत भेजी है आत्मा के रूप के विच, उन्होंने भी वो खुराक दिया करो, वो खुराक है भजन सिमरन बंदगी, तो वह भी आप जरूर समा कढ़ के कड़ी तो कड़ी सिमरन भजन बंदगी कराया करो, ताकि तुहाडी जिहड़ी आत्मा है वह भी हिष्ट पुष्ट होकर तुहानूं चंगे पासे ले जा सके। सो बहुत बहुत धन्यवाद साडे विचकार साडे बहुत ही सरकारयोग श्री मनमन रोटीदास जी महाराज वीर कला तो आए हैं, मत रामदास जी महाराज चट्ठे तो, मत बूटादास जी महाराज टालिया, मत शिवदास जी महाराज डिगी टाणी, मत विवेकानंद जी महाराज यूनिवर्सिटी कॉलेज साढ़े सरकार को भी, मत जगदीश मुनि जी भरे, और साडे बहुत ही सत्कारयोग श्री मान मंत रैंक मुनि जी महाराज लच्छाबद्दी हिमतैणा, जिन्होंने आप उदासी एक चैनल बनाया यूट्यूब और फेसबुक से, जिन्हों प्रचार प्रसार पूरे दुनिया के वर्ड के कोने कोने अपने चैनल के राही, जिन्हें भी साढ़े उदासिक संप्रदाय अध्यासक स्थान ने
जिन्हें भी समाज उन्होंने कवरेज करा के वो उपरों संगत को दर्शन कराते हैं वो भी साढ़े विचार पहुंचे है। मैं 5 मिनट के लिए उन्होंने भी बेनती करा कि वो भी संगत के रूप रूप होकर जे अपने वचना की सांझ पाएंगे तो महापुरुषों को श्रद्धांजलि पुष्पांजलि अर्पण करेंगे। साढ़े बहुत ही सत्कार जो श्री मानिक स्वात्मा ग्रह पुरी जी महाराज का दर्शन हो। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वरा गुरु साक्षात पार ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री चंद्र हीरे लालों का सत्संग बड़ा बजार बिना दाम नित विदित है जोई जाने सार। अंतर आत्मा अमर है नस्वर सकल शरीर एक चेतन जड़ दूसरो श्री चंद्र कह तुफ कीर। तन तन साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज चरणा में जड़ बैठी सात संग जी एक बार जयकार लगायो भगवान श्री चंद्र साहब महाराज महापुरुषा नाम का जो विराजमान समस्त भेतवाज के चरणों की दास वालों मत्था टेकदा हाँ। सो सारी संगत के चरणों में भी नमस्कार। बड़े उत्तम भाग हैं जो आप सारी संगत महापुरुषों के दर्शन कर रहे हो गुरु प्यारे हो। जो ये संप्रदाय है उदासीन संप्रदाय आदि काल तो ही चली आ रही एक प्राचीन पुरातन संप्रदाय है। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਰਜਾ ਹੈ ਇਸ ਧਨ ਕਾਰਨ ਸਿਰ ਸੰਕਾਦ ਖੋਜਿਤ ਪਏ ਉਦਾਸੀ। ਸੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਮੰਚ ਤੇ ਬਰਾਜਮਾਨ ਖੜਦਾ ਸਨ ਸਭ ਸਮਾਜ ਉਦਾਸੀ ਤੇ ਸਭਾਂ ਦੇ ਆਪ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਓ ਆਪ ਸਭ ਸੰਗਤ ਦੇ ਬੜੇ ਉੱਤਮ ਚੰਗੇ ਭਾਗ ਹਨ। ਸੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਮਿੱਠੀ ਨਿੱਘੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰਿਤ ਹੋਇਓ। ਸੋ ਦਾਸ ਤੇ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ ਭੇਖਾਂ ਦੀ ਆਪ ਸੰਗਤ ਦੇ ਜੋ ਆਪ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਆ ਮੈਂ ਸੋ ਸਭ ਸੰਗਤ ਨਾਲ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਆ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਤਸੰਗ ਹੈ ਕਰਮਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਮਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਉਦਾਸੀਨ ਸੰਪਰਦਾਇ ਜੋ ਆਦਿ ਕਾਲ ਤੋਂ ਹੀ ਚਲੀ ਆ ਰਹੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਸੰਪਰਦਾਇ ਬ੍ਰਹਮਣ ਦੇ ਮਾਨਸ ਪੁੱਤਰ ਸੰਤ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਨਾਤਨ ਸੰਤ ਕੁਮਾਰ ਜੋ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਹੰਸ ਅਵਤਾਰ ਹੋਏ ਤੇ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਵਿੱਚ 193 ਆਚਾਰੀਆ ਸਿਵ ਸਰੂਪ ਬਾਜਤੀ ਬਾਲ ਬ੍ਰਹਮਚਾਰੀ ਔਰ ਉਦਾਸੀਨ ਆਚਾਰੀਆ ਆਤਮ ਨਿਸ਼ਠ ਜੋ ਕਿ ਸਮਾਜ ਸੁਧਾਰਕ ਧੰਨ ਧੰਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਭਗਵਾਨ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਦੇ ਛਿੱਟੇ ਮਾਰ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਉਤਾਰਿਆ। ਸੋ ਗੁਰਮੁਖੋ ਇਹ ਉਹ ਸੰਪਰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਸੰਪਰਦਾਇ ਦੇ ਸੰਤ ਜਨ ਮਹਾਤਮਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਹ ਦੇਖੋ ਕੈਸੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਜੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਆਹ ਸੰਗਤ ਜੁੜ ਬੈਠੀ ਹੋ ਜੋ ਇਸ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬੜੇ ਉੱਤਮ ਭਾਗ ਹਨ ਇਸ ਨਗਰ ਦੇ ਸਾਧੂਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ ਸੰਤ ਜਨ ਮਹਾਤਮਾ ਜਾਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸੰਤਾਨ ਦੀ ਉਪਮਾ ਇਸ ਨਗਰ ਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਉਪਮਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਚਾਰ ਸਫੇਰੇ ਫੈਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮਹਿਮਾ ਚਾਰ ਸਫੇਰੇ ਫੈਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰਮੁਖੋ ਜੋ ਸਾਧੂ ਜਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਸੰਤ ਜਨ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਕਲਿਆਣ ਹਿੱਤ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਸੰਸਾਰ ਅੱਜ ਵੀ ਉਦਾਸੀ ਸੰਪਰਦਾਇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੰਤ ਜਨ ਮਹਾਤਮਾ ਜਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕੀ ਬੰਦ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਦਾਸੀ ਸੰਪਰਦਾਇ ਸਭ ਜਨ ਜਾਂ ਖੜਦਨ ਸਭ ਸਮਾਜ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਬੈਠੇ ਹਨ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਕਦੇ ਵੀ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਚੁਗਲੀ ਨਿੰਦਿਆ ਈਰਖਾ ਦੂਈ ਦਦਾ ਨਫ਼ਰਤ ਆਦਿ ਬਦਰੁਖਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਾਧੂ ਬੋਲੇ ਸਹਿ ਸੁਆਦ ਸਾਧੂ ਕਾ ਬੋਲਿਆ ਵਿਰਥਾ ਨਾ ਜਾਏ। ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਅਪਰੰਪਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖੋ। ਕਦੇ ਵੀ ਸਾਧੂਆਂ ਨਾਲ ਟੀਚਰ ਮੁਖੌਲ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਕੋਈ ਭਗਤ ਕੋਈ ਸੰਤ ਜਨ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਈਰਖਾ ਦੂਈ ਦਵਾ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਰੱਬ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਜੀ ਹੈ।
उदासी संप्रदाय सो मैं अपने विषय पर आवे उदासी संप्रदाय जो आदि काल तो ही चली आ रही संप्रदाय है। उदास मां चंद्रकाली लिखत अनुसार पंथ उदास नादि जानो धारण की नो परम सुजानो चुत रंग सुत जानो जी पेक उदास जगत ते। उदास मां चंद्रकाली लिखत अनुसार जो कि उदास संप्रदाय एक प्राचीन एक पुरातन संप्रदाय है। गुरमुखो कई लोग जो अज प्रचार मन स्टेजों पर बोलते हैं कि गुरु नानक पातशाह महाराज ने भुखे साधुओं को भोजन छकाया सी। साधु भुखे नहीं होंगे गुरमुखो, साधुओं ने भुखे रहने की लोड़ नहीं है। ਉਹਦਾ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਸਿਖਾਈ ਸੀ, ਸਾਧੂਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੇ। ਨਾਨਕ ਵਿਜੇ ਗ੍ਰੰਥੇ 410 ਤੇ 411 ਸਫ਼ੇ ਦੇ ਅੰਗ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ। ਸੋ ਗੁਰਮੁਖੋ ਸਮਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਦਾ ਪਾ ਗਿਆ ਸਿਰ ਵਿਖੇ ਸਭ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਸਭ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਆਹ ਸਭ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਉੱਤਮ ਭਾਗ ਹਨ ਜੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਆਪ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਓ। ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਖੱਟ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸਫਲ ਬਣਾਇਓ। ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਜੋ ਮਾਤ ਲੋੜੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਪਾਰ ਹੋਣਾ, ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਜੋ ਭਾਵ ਸਾਧਕ ਆਪਣੇ ਪਾਰ ਹੋਣਾ, ਸਾਧਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਦਾਨ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ। ਸੋ ਇੰਨੀ ਬਾਣੀ ਸੋ ਖੇਮਾ ਜਾਚਕਾਂ ਸੋ ਸੰਗਤ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਇਕਮਾਨ ਬਖਸ਼ਣ ਯੋਗ ਹੈ। ਸੋ ਖੇਮਾ ਜਾਚਕਾਂ ਸੋ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਵਿਸਰਾਮ ਦਿੰਦਾ। ਬੋਲੀਏ ਜੀ ਉਦਾਸਨਾਚਾਰਿਆ ਸਿਰ ਸ੍ਰੀ ਜਗ ਗੁਰੂ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਾ ਸ੍ਰੀ ਚੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਸਿਹਤ ਸਮਾਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ੍ਰੀ ਮਾਨ ਮਾਨ ਤ੍ਰੈਕ ਮੁਨੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਵਿਚਾਰ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਦੋਵੇਂ ਕੀਤੇ। ਸੋ ਸੱਜਣੋ ਸੰਤ ਸਰੰਗੋ ਜਨਪਦ, ਸੰਤ ਸਰੰਗੋ ਜਨਪਦ ਹੈ ਸੋਹ ਜਨ ਉਦਨ ਹਾਰ, ਸੰਤ ਕੀ ਨਿੰਦਰ ਨਾਨਕ ਹੋਰ ਬਹੁਰ ਉਤਾਰ। ਕੀਤਾ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਅਤੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਲੋਕ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਨਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਚੰਗੇ ਤੇ ਮਾੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੁਮੇਲ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਦੇਵਤੇ ਤੇ ਰਾਕਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਧੁੱਪਾਂ ਤੇ ਛਾਂ ਦੁੱਖ ਅਤੇ ਸੁੱਖ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੰਗੇ ਤੇ ਮਾੜੇ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਰੰਗ ਬਰੰਗੇ ਫੁੱਲ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੰਗਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਈਏ, ਚੰਗਿਆਂ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗ ਕੋ ਸੰਗੀ ਦੇਖਦਾ ਪੁੱਛੇ ਧਰਮ ਰਾਜ, ਧਰਮ ਰਾਜ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ, ਜਾਣਨਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ, ਸੰਗ ਤੇ ਕੁਸੰਗ ਦੀ। ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਹਿਤ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੇਖਾ ਜਾ ਕੇ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਲੋਰੀ ਉਹ ਜਿਸਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਤੇ ਪਰ ਸੰਗ ਕਿੰਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕੁਸੰਗ ਕੀਤਾ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਆਮ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਜੇਕਰ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ ਪਿੰਡ ਦਾ, ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ, ਕੋਈ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਉਹਦਾ ਸੰਗ ਕਰਦਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਗੇਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਖੇਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਜੇਕਰ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕਿਸੇ ਤਮਾਕੂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜੇ, ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕਿਸੇ ਐਬ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜੇ, ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਕਿਸੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਔਗਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜੇ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਔਗਣ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਲ ਹੈ ਉਹ ਸੰਗ ਤੇ ਕੁਸੰਗ ਦੇ ਹੀ ਹੈ। ਸੰਗ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕੁਸੰਗ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੱਥੇ ਕੁਸੰਗ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕਿਆ ਕਰੋ, ਜਿੱਥੇ ਕੁਸੰਗ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੱਥੇ ਸੰਗ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਚੰਗੀ ਸ਼ਿਸ਼ਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਚੰਗੀ ਤਲੀਮ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਆਪ ਵੀ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਸਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਸੰਸਕਾਰ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਉਂਦ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ, ਬੀਜ ਬੀਜਦੇ ਆਪਾਂ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਹੀ ਬੀਜ ਦਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਸਹੀ ਰੁੱਤ ਦਾ ਆਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਵੱਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜੇ ਵੱਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੇ ਸਹੀ ਰੁੱਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੇ ਸਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਬੀਜ ਉਹ ਬੀਜਿਆ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਝਾੜ ਉਹ ਡੁੱਗਣਾ ਚੌਗਣਾ ਹੋ ਕੇ ਮਿਲਦਾ। ਜੇਕਰ ਰੁੱਤ ਵੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ, ਸਮਾਂ ਵੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ, ਬੀਜ ਵੀ ਮਾੜਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਵੱਤ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਨਾ ਉਹ ਹਰਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਝਾੜ ਤਾਂ ਆਉਣ ਦਾ ਡੈਲੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ 12-13 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 21 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਿਆਣੇ ਹੋ, ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਤੇ ਮਾੜੇ ਪਾਸੇ ਲਿਜਾਣ ਦਾ ਜਿਹੜੇ 5-7 ਸਾਲ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਇੱਥੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਵੱਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਚੰਗੀ ਤਲੀਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੌਰ ਕਰ ਲੈਣ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਕਦੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਚੰਗਾ
चंगे पासे जाओ माड़े पासे जा ही नहीं सकता, पर समा ऐ समय क्योंकि बच्चे दे जिहड़ा ऐ 12 तो 13 साल तो लेके 20 साल की उम्र है ना, बच्चे दे सुभाअ दे विच चेंज हुंदा है, जित आउंदी है, हर खोंदा है, गुस्सा आउंदा है, हर को अपनी गल मनाउण दी इच्छा रखदा हुंदा है, पर उत्थे प्यार दे नाल इह नहीं कहिंदा कि उहदे नाल जाके शत्रुशी की जोड़े नहीं, जिहड़ा बच्चा है वो प्यार दी भाषा नूं छेती समझदा है, नफरत दी भाषा नूं कोई बच्चा नहीं समझदा। सो प्यार करया करो बच्चों, प्यार दे नाल समझाया करो, तो टाइम दिया करो अपने बच्चों। जेकर आप कह दिए नहीं साडे लखविंदर दास जी सी मत जी बना के बच्चे उन्होंने कोई भेज दें उन्होंने भी क्यों की है वही हो सकता उन्होंने नहीं, साडा भी फर्ज है बच्चों समा दो उन्होंने चंगी तलीम दो। माँ बाप बैठे मैं बेनती करा कि अपने बच्चों की शाम को घंटा अद्धा घंटा जरूर कटे रखो। मैं वेख्या साडे दादा दादी होंदे सीगे सानू बचपन के महाभारत रामायण दी सारियां कथावां उन्होंने बचपन सिखा दित्तियां सी, उदो शिक्षा की मिलती सी समा मात्र। मैं माफी चाहूंगा मात्र गोविंदर दारू समा जिहड़ा इन्हां ने सानू दित्ता तो उपर चला सी, क्यों गल्लां जदों होण लग जांदियां फिर उहदे समा थोड़ा जिहा लंघ जांदा है। हुण आपां महाभारत वेखदे आ, उह नाटक कह लो, सीरियल कह लो, जां कुछ भी कह लो जिवें तुहाडा जी करदा, पर विच सिखण नूं की मिलिया, सिखण नूं मिलिया कि जेकर भरावां दा प्रेम होना चाहिए तां पौंग पांडवां जैसा होना चाहिए। पंजे भरा ने लास्ट शुरू तो लैके लास्ट तक इक दूजे दा साथ दित्ता। जेकर कहिंदे तुहाडे भरावां दा प्रेम, तुहाडे नगर दा प्रेम, तुहाडे गुआंढ दा प्रेम, तुहाडी जिहड़ी पड़ोस सारा दा जेकर प्रेम निकलिया ना, तुसीं किस पासे चल जाओ तुहाडी फुटे हो। रामायण वेखदे आ भरावान का पेर प्रेम किया जाता, कल राम ने वनवास दिता तो लक्ष्मण भी नाल गया, सीता भी नाल गई, तो कहते उठे भरा दे प्रेम भरा दे त्याग उन्हें भी राजभाग छड़ दिता सी, ते पार्थ जी नूं राज दिता तुहाडी माता ने, उहने कहिंदा जिन्ना चिर वड्डा भाई आऊगा उही गद्दी ते बैठो, जे खड़ावां गद्दी ते रख दे ते आसन ते, खुद आसन ते नहीं बैठा सीगा। इह है उस मौके जिहड़ियां इह गल्लां सी सजणो ना, जदों सानूं बुजुर्ग साडे सिखाउंदे सी उत्थे साडा आसन जिहड़ा भरा दे प्रति प्रेम सी उह वधदा सी। अज आपां की देखदे हां टीवी दे विच जां होर आ मोबाइल दे सानूं इक नवां स्यापा दे दित्ता सरकारां ने, असूले विच ही पै गए हैं आज सारे चीजों ए 24 घंटे कलेश तो बिना होर गल ही नहीं देखो मिलती। सस ते नूंह की लड़ाई, भरा ते भरा की लड़ाई, बटवारे की लड़ाई, पता नहीं साडे नूं साडी बुद्धि नूं किहड़े पासे ले जाणा चाहुंदे आ लोक। पर सजणों मैं अज भी बेनती करदा मुड़े आ दे पास मुड़े आए, घरां दे विच कंधां निकलियां सी शुरू हो गईआं ने, उहदे दोनों नूं मां तो बाप तो बच्चे अड हो जाए करने के बच्चे को मां बाप अड हो जाए करे, हजे भी मुड़े हो समय रोक लो अपने बच्चों, रोक लो अपने विरसे को, साडा विरसा ही नहीं, साडा विरसा तो वो है कि गुरु गोबिंद सिंह ने बगैर तो पांच सिंघां तो सिख सिर मुगे सी, सिर देने लिए पांच सिंघ तैयार हो गए, साडा असीं तां उह कौम आ, तुसीं चल किहड़े पासे ते, माफ करना मुड़े आओ हजे भी समय, क्योंकि माड़िया गलों तो कुछ नहीं मिलना। आ सीरलिया तो आ ससा तो आज सस सहुरे की लड़ाई दे नूह ते दराणी की लड़ाई दे सुनवा जो रोज सीरियल दिखाते कम छड़ के टीवी मुड़े बैठ जाए छड़ दो, इन्हों को चंगी गलां सीखो क्योंकि चंगी भी आदियां ने। गुरबाणी पढ़िया करो, पाठ करया करो जिहड़ा तुहानूं ते तुहाडे बच्चे नूं चंगी तरीम देवे, क्योंकि जेकर तुसीं आप पाठ करोगे जिहड़े सिख धर्म दे विच पैदा होए ना, मैं तां कहिंदा जेकर खुद रोज नितनेम नहीं करदा तां पंजे बाणियां दा पाठ पढ़ना चाहीदा सानूं, शाम नूं रह रास्ता पाठ करना चाहिए, जे समय किसी को सुखमनी साहब का पाठ रोज करना चाहिए। तुहाडे घर दुख कलेश बीमारी मैं आ ही नहीं सकती, लोग कहते असं दुखी हैं, दुखी असं अपने आप हाँ, क्योंकि दुखों को असं बुलाने सुखों का बाहर कद रखिए, सुखों के पास तो तुरते ही नहीं। जेकर आप सिख धर्म के पहला मेरे ख्याल जपजी साहब 6 से 5% लोगों की याद हो गए, वो मैं कहना सीख लो जपजी साहब का पाठ खुद करो, अपने बच्चों को कराया करो, यार अज तुम करते हो ना मेरिया माताओं भैनों, जेकर तुम पाठ करते हो सवेरे उठ के सजरे अज भी कल भी तुम्हारी बच्ची है तुम्हारे बराबर चौंकड़ा मार के बैठ लग जो भी सिमरन कर लगे। जेकर मेरा भरा मेरा साडा कोई बुजुर्ग वो सिमरन करता ना माला फड़ के वाहगुरु करता है, नहीं तो अनपढ़ है वो कला गुरु मंत्र का पाठ ही करता है, जपजी साहब का पाठ करता अपने ज्ञान के अनुसार, जो बच्चे है ना जो बुजुर्ग मेरे भावे वो तुहाडे बराबर बैठणगे जरूर बैठणगे, अज नहीं कल कल नहीं परसों वो भी जपजी साहब का पाठ करेंगे, जो पाठ बाणी के नाल जो बंदा जुड़ जाए वो यार गलत असीं जा ही नहीं सकते।
हो ही नहीं सकता क्योंकि बाणी के इन्नी शक्ति है इन्नी पावर है इन्हें तो बड़े बड़े राक्ष दैन से बड़े बड़े जुलमी राजे से उन्होंने मन बदला के उन्होंने साध बनाता से उन्होंने संत बनाता से ते अपने दे विच कोल हिरदे आए इन्हों के मन के फिर से तब्दीली आ जाओ। सो बहुत बहुत धन्यवाद सारी संगत का साडे विचकार बहुत सारे महापुरुष पहुंचे हैं जिन्होंने साढ़े मत विचारदास जी महाराज मत पंचमदास जी महाराज मत सर्वदास जी महाराज आदमपुर साढ़े मंत सतदास सत बाबा जी परतुआना मंत सन्नादास जी महाराज सलामादास जी महाराज जो जस्सी पौले महाराज शिष्य मंत संत मुनि जी महाराज बठिंडा मंत राजूदास जी महाराज मंगवाल मंत सुखदेवदास जी महाराज माजरी मंत बलवंतदास जी महाराज मीआं वाला मंत जसविंदरदास जी महाराज मंगवाना रवेल मंत मुरारीदास जी महाराज सरजोके मंत रमेश्वरदास जी महाराज मंगवाल मंत मणिदास जी महाराज लौंगोवाल मंत बाबा केसरदास जी महाराज आदम अहमदपुर बाबा सुदर्शनदास जी महाराज खीवा खुर्द बाबा सुखमनदास जी बाबा ठाकरदास जी महाराज लंग मंत कृष्णदास जी स्वामी विष्णु देवानंद जी महाराज हरिद्वार मंत दर्शन मुनि जी दरबारे मंत महादेव जी गोरखपुर मंत दर्शन मुनि जी मंगोल मंत मरकीत गिरी जी मंत इकबालदास जी मंत करमनाथ जी टिल्ला मंत पंचमदास जी चंडूके मंत आत्म स्वरूप जी सिविया मंत प्रगटदास जी नमोल मंत भरपूरदास जी महाराज साडे निर्वाण महापुरश ने मंगवा लिया अपना बलकाने वाले बहुत बड़ी गौशाला बड़ा तप स्थान है सर्दी हो गर्मी हो शरीर की भूटी वर्गी नंगे पैरी चलना तो वह भी महाराज महाराज साढ़े स्टेज के विराजमान ने दर्शन दे रहा अजय महापुरशा के दर्शन करने के असं कई पुरना का फल प्राप्त कर लें साढ़े बहुत ही सत्कार जो मत नैरदास जी महाराज मत रामदास जी महाराज कैपी मत मधुसूदन जी महाराज चट्ठा तो होर भी महापुरश बड़े महापुरश आए हैं मैं उन्होंने हाजरी भी लवावगा साढ़े विचकार साढ़े बहुत ही सत्कार जो मत कृष्ण राम जी महाराज परतुआने तो साडे शास्त्री जी ने वह पहुंचे है 5-7 मिनट का समा वह भी अपने वचन की सांझ करेंगे उस तो बाद अपने समारोह की उसकी समाप्ति है। गुरु श्री श्री चंद्रो नमः तु चरणों गुरु श्री श्री चंद्रो नमः तु चरणों एक ओंकार बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन बहुत ही सत्कार इलाही बाणी अकाली बाणी अगली बाणी मान के रोहित सभागे बड़ा धन धन सतगुरु साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज बहुत ही सत्कारयोग कीर्ति बहन बहुत ही शुभ नाम और शुभ रूपा नाम संबलंकृत गुरु रूप साहिब जी हो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सज्जनों डेरा बाबा बीर अमरदास जी सुखनाम बहुत प्राचीन आप जी का स्थान है। मेरा बाबा चेतन दास जी महाराज जी वास्ता रहा बहुत उच्चे चंगे फकीर जो फकीर से जिन्होंने उन्होंने संगत की आज मेरे सामने बैठे हैं। बाबा निर्मल जी उस सीनियर विखे रेंदे सी बाबा आत्म स्वरूप जी महाराज जी इतने विराजमान ने बहुत ब्रह्मज्ञानी संत सन उन्होंने साझी करने का मौका मिलया। बाबा गंगा राम जी बड़े फकर महापुरुष बाबा बदिंद्रदास जी महाराज बड़े सरल हिरदे बहुत छोटा समय मिलया उन्होंने थोड़ा कालखंड मिलया सेवा करने का बहुत लंबी उम्र से सेवा कर गए बहुत वड्डी सेवा कर गए साध संगत जी संत चरण सारे तिवरिंद जी च सब तो ज्यादा योगदान रहा विवेकानंद जी महाराज जी मेहंदिया का सांतान जी महाराज जी का लखविंदर जी को इतने मेहनती दे क्योंकि उन्होंने कोई शिष्य नहीं सी जो सी काबिल ही नहीं सी
तो बहुत कुछ ही आप जी ने बहुत बढ़िया उपराला किया कि आज जो कुछ लिखने को मिल रहा है आप जी सारे में बहुत बहुत साधुवाद बहुत बधाइया। ये संगत बहुत पुरानी संगत है और इन्होंने बाबा चेतन दास जी को लेके बाबा लखविंदर दास जी आने वाले समय तक कुछ खट्टी जाना है। ये उदासीन महापुरुष सृष्टि के आदि काल तो सनक सनंदन सनत कुमार हंसावतार भगवान विष्णु सनातन मुनि नारद इत्यादि बाबा रेंक मुनि जी महाराज जी कह गए आदि उदासी के जरिए आप जी जानू कराते रहते हैं। संत की संगत के जरिए गौरव जी आप जी जानू कराते रहते हैं। यही महापुरुष सन जिन्होंने उस संकट काल के बीच आदि श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के वर्के वर्के पन्ने पन्ने को सांभ के रखा। इन महापुरुषों इन महापुरुषों की तपस्या और ये उदासीन जी फिलोसफी है जो जीवन दर्शन है इसको समझना और जानना संतान जी महाराज जी इसी के आधार पर कह रहे सन कि कदों सोना कदों उठना किन्ने बच्चों को समय देना किन्ने अपने बच्चों के जीवन को सफला बनाना थोड़ा बच्चा काबिल हो गया तो थोड़ा जिंदगी सफल हो गई तो किन्ने अपने बच्चों को काबिल बनाना वो कॉन्स्टिट्यूशन अगर कितने मिलेगी तो उदासीन संप्रदाय के मिलेगी उदासीन संता के मिलेगी। और आप जी को सारे को पता है जो डेरे बने सन यही स्कूल से हले भी है कि लोग ने मैं देख रहे बुजुर्गानों को इसे इतो ही पढ़े है। और बाबा चेतन दास जी वर्गे महापुरुष इतो ही उन्होंने दवाई मुक्ति यानी हेल्थ प्रोवाइड भी इतो ही होता से और एजुकेशन भी इतो ही होता से। जो जो आप इन संस्थावान और हर एक संत एक बहुत बड़ी संस्था है ऐसा नहीं समझना कि जो बोल गए वो तो बहुत विद्वान सीखे जो नहीं बोले उन्होंने कुछ आता ही नहीं। हर एक सारा संत एक संस्था है। बाबा जी महाराज जी सांता जी ने एक नाम लिया बहुत ही सत्कार के भरपूर दास जी महाराज वो जोते जागते चलते फिरते तीर्थ नहीं आते ऐसे तीर्थ ऐसे महापुरुषों की संगत है जिन्होंने आपके सारिया के दर्शन हो रहे हैं। बहुत ब्रह्मागा दिन है बाबा ऐसे उन्होंने बूटा राम जी क्या करते सब बड़े प्यार नाली पौने साल की बस्ती है पौना साल इधर ही चला गया उन्होंने संत बनने वेले भी मैं इतने सीखा जब उन्होंने पग दी गई उदों भी इतने सीखा बाबा जी गंगा राम जी जो पग हुई उदो भी मत सीगा तो समय का कोई पता नहीं बहुत तेजी नाल बदलता जा रहा है। तो सत्संग जी बहुत सोहना वर्तमान महंत लखविंदर जी बधाइया देता होया उन्होंने साधुवाद देता होया बाबा रेंक मुनि जी को सारी मेघबनियों स्टेज पर बैठे सबको साथ समाज बनियों के रेंक मुनि जी आप लगे रहो असि थोड़े नाल और जन जन तक ये उदासी आज उदासी के जरिए ये जन जन तक ये उदासी मत जोड़ा है ये सारी संसार में फैले इन्हीं दुआवां नाल आप जी सारिआं नूं बधाई देते हुए साधुवाद देते हुए मैं अपनी बाणी को विराम दूं। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद साढ़े बहुत इश्तकार श्री मान 108 मान कृष्णानंद जी महाराज शास्त्री जी जिन्हां ने प्राणियां यादां नूं ताजा किया। सही गल है सज्जनो पहला साधु संत होते सन जो सब गुरमुखी भी पढ़ाते सन महाराज की पूर्तियां की संस्था भी करवाते सन क्योंकि वह यही जो ज्ञान के भंडार सन इतने से इतने आप साडे वड्डे महापुरुष उन्होंने कोई दवाई पूरी लै लें सोचने ठीक हो ना कुछ देखते ना ठीक कर सकते बड़ी देन है।
खैर उदासीन संप्रदाय जिवें पहला साडे जगजीत सिंह जी जिहड़े खारे वाले है जो गुरली कला तो पहला कीर्तन करके उन्होंने समझाया साडे सारिया संप्रदावां एक ने साडी जड़ी क्या है कि निर्मले विच उदासी विच सिख सारे एक ही है क्योंकि गुरु नानक देव महाराज जी का वड्डे सपुत्र होया बाबा श्री चंद जी तां बाबा श्री चंद जी महाराज तो जो लोड़ पई है उदासी संत खड़े है नाल खड़े है कोई किसी ने प्रकार की कोई उन्होंने कोताही नहीं की जो लोड़ सी जो कहते सिंघां दे सिरां दे मुल पैंदे सी ना उस मौके जो सारे जिन्होंने केस धारी से सिंह से उन्होंने जंगलों के रुकना पिया क्योंकि सिर के बुल पैन लग गए सर उन्होंने पहले उन्होंने सोना के मोहरा मिलता कि जोड़ा कोई सिख का जोड़ा कोई सिख का सिर वट के लियाऊगा तो सबको मन मंगे उन्हें धन ले जाया करो कि उदों गुरु घर की गुरु ग्रंथ साहब की जी रक्षा की सदमा उदासी संत ने की साडे गुरु जी दसदे सन कि जो साडे अखाड़े की जमात आउंदी सी तां हाथी के उपर पालकी सजा के सुंदर चौ साफ करदे हुंदे बाहर का स्वरूप होके सुखासन करिया हुंदा जिथे जमात आउंदी उथे पहला महाराज सुर प्रकाश हुंदा सी जगह जगह कला पंजाब ने क्योंकि जी साडी रमत जमात है दुनिया के हर कोने विचों जांदी है ते हर कोने विच आके महाराज दी बाणी दा गुरबाणी दा उन्होंने प्रचार ते प्रसार कीता असीं वी लोक हो सकदे अज भी जिन्हें लगभग सौ तो जो नवे पत्ते ने उदासी स्थान ने निर्मे स्थान ने जेड़े भी स्थान ने सारे से अज भी जो बाणी के प्रकाश हो रहे बाणी की प्रभाव असं भी बोल रहे सवेर को बाणी ना ही तो बोल रहे हैं तो जिते जो असं खुद अपनी जवान को महाराज की बाणी का प्रचार प्रसार करेंगे फिर अलग किए हो सकते सो साडे विच जिवें पहला कारण महापुरश कह गया कि चंगे माड़े वंडिया भावल बहुत आते हैं पर संत जोड़े होंगे और जोड़न का काम करते तोड़न का काम कदे नहीं करते सो साडा काम ही जोड़न है तोड़न वाला तो साडा विषय ही नहीं पर बहुत लोगों का विषय तोड़न वाला भी होंगे पर साडा वो विषय नहीं होंगे सो सोदा साडे विचार साडे बहुत ही सत्कार जो श्री माननाथ मधुसूदन जी महाराज चठे तो मां दर्शनदास जी महाराज देखे मां अमरदास जी महाराज कोटपत्ता मां रवि प्रकाश जी महाराज कोटदुंडा मां चरणदास जी महाराज भेवा मां जमनादास जी महाराज दुनिया मां केशोराम जी महाराज हीरेवाला मां प्रभातदास जी महाराज कोटदुंडा मां बसता बसंतदास जी महाराज कोटदुंडा मां बसंतदास जी महाराज अगलिया मां सुखदेव मुनि जी महाराज संघेड़ा मां सुरगमदास जी महाराज रला मंत संगमदास जी मंत मोहनदास जी मानसा तो होर भी महापुरुष अनेक महापुरुष इतने आए हैं जिन्हों का मैं नाम जिन्हों की हाजिरी लगा सुह गया होव अखिमा का जा चुका सो सज्जनों एक गल मैं तुम्हें बधाई दिना पहले तो कहें हीरे की पर कजोरी भी होंगी है तुम नगर वाले सरपंच साहब बैठे सीधे बड़े सरकार योग ने बड़ी सारी नगर पंचायत स्याने प्रबंध भी करते हैं क्योंकि तुम बड़े पढ़े लिखे बड़े स्याने हो बड़ा सोच समझ जो साल पहला आए थे ना तुम भी पाठ कर ली सी सानू आ संत जोड़ा है ना ये डेरा चलाऊगा जो लखविंद्रदास जी खीवा गुरदा बड़ा सोहना स्थान है उसे चला रहे थे जो संत ने साडे ते गुस्सा भी किया खीवे गुरदा ने कि तुम साढ़े संत को साढ़े बाबे सुख दे सकते हैं पर तुम बड़ी क्योंकि सियाणप कहे तो नहीं सियाणप हो कहते गलों चो देखने को मिल जाते थोड़े उस मौके सियाणे चो वो चीज़ देखने को मिली कि तुम फर्क से इस स्थान पर दोनों चीजा आ गई जितने दोनों चीजा हो उस स्थान की चढ़ती कला रही रहती है कि दो चीजा एक तप तो दूजा त्याग तप से त्याग जिथे दोनों मिल गए उत्थे समझना उत्थे वैकुंठ भी है वो जो स्थान है उन्होंने चढ़ती कला चो कोई रोक ही नहीं सकता त्याग त्याग किने किया उस मौके त्याग किया मेरे वे भरा मेरे सच्चे हाथ बैठे है श्री मानिक सुख मंद बिलकन जी बड़ियाइया कमिया बनते हैं जेडे इंसान की बड़ियाई का हकदार है क्या करना बहुत औखा है कोई तो मरला भी छता एडा स्थान छे क्योंकि हकदार जो सानू कह देंगे कि नहीं शांता नैन जी साडा स्थान है साडी हिम्मत ही नहीं कि असं इन्हें पूर्ण जाके किसी होर पग देता नहीं माफी देते तो नगर वाले की सोच थोड़ी समझदारी तुम इन्हों बेनती की इन्होंने साढ़े को असं ठीक है जी तो क्या इन्होंने क्या किया तप तप लखविंद्रदास जी कर रहे हैं किसी भी इंसान को निकली क्योंकि मैं जो जानता जो खीरो संत का चेला बनाया फिर खीरे माफी दी सा गुरु महाराज ब्रह्म ने स्वर्ण उन्होंने बड़ी शिक्षा दी उन्होंने सारे गुरु ने हैं करके यह तप यह साधना की अब देखो दोनों स्थान चढ़ती कला बेचे सुखना है तो चले खीरवा बहुत सोने स्थान बना रही है तो सा विवेकानंद जी महाराज
मान नहीं करीदा कि मान करीदा भी है क्योंकि इन्होंने हमेशा देवनाथ उन्होंने खड़ के तुहाडे सारे नगर के सहयोग के नाल हमेशा उन्होंने खड़ के पूरा सहयोग दिंदे है ते सानू आस है ते उम्मीद भी है कि आने वाले समय के विच भी इसे तरह सहयोग दिंदे रहेंगे। तुसी नगर निवासी माता पैणा दे बुजुर्ग तुसी भी इसे तरह साथ दे सरकार दी चढ़ती कला दा सहयोग सारे कार्य करदे रहो। बधाई दे पात्र हो कि कल तुसी खूब दम कैंप लगा रहे पता लगे फिर साढ़े भावों ने नौजवानों ने बहुत ज्यादा हिम्मत दिखा के बड़ा खूनदान किया। तो भाई बिखरी गल मैं तो पहली बार वेखी थोड़े पिंडी होर कित होया हो मैं नहीं मेरी नॉलेज च नहीं मेरी जानकारी च नहीं पर मैं पहली बार वेखिया कि मेरिया कुछ भैन ने कुछ साडिया मातावान ने भी कल खूनदान किया नहीं तो माइया तो कहीं डॉक्टर को सूई लगा तो भी करती आने गोली लेकर काम चला पर इन्होंने खूनदान करता कमाल है कि मैं थोड़ा सारे सलूर थोड़े चरणों में प्रणाम जेरिया माता ने भैन ने खून दान दिता है कल तुम बधाई दे पात्र हो इन्ना हौसला किया दलेरी है थोड़े अंदर जितने सेवा भावना उसे दलेर भी हो पता लग गया सामने सो तुम ऐसे तरह थानू परमात्मा निम्रता बख्शे सहायता बख्शे सेवा सिमरन करता थोड़ा फल देवे परमात्मा के इसे तरह स्थान में जो कि तुम हर कामनावान जो परमात्मा पूरी करे बहुत बहुत धन्यवाद। पवन गुरु पाणी पिता माता तर्क महात दिवस रात मोय दाई दाया खेलै सगल जागत चंगे आईया पुर आईया बाटे धर्म हजूर करमी आपो आपनी के नेड़े के दूर जिन्नी नाम त्याया गए मसकत काल नानक ते मुख उजले केती छोटी नाल वाहिगुरु जी का खालसा श्री वाहिगुरु जी की फतेह। चरण कमल का ध्यान धार बोलना जी। श्री वाहे गुरु श्री वाहे
गुरु हर नाई सदा ही सहाय बाबा गुरदिता दीन दुरी का टीका जो वर मंगया सो वर दिता बाबा लक्ष्मी दास बाबा श्री चंद गुरु टालराए गुरु संग साहेब सच्ची दाड़ी बाबा बुढ़ा जी के चरण कमलों का ध्यान धार बोलना जी दोहराया गया भैया कार की गुरु ग्रंथ जी माने जो प्रभु मिल बोल है राज का खालसा मिलेंगे सभा मलेश की कर श्री गुरु नानक देव महाराज की जय धन धन बाबा श्री चंद जी महाराज की जय धन धन बाबा भीरमदास जी महाराज की जय आज साडा उदासीन पंचायती वड्डे खड़े का बहुत ही प्राचीन अति प्रसिद्ध स्थान डेरा बाबा भीरमदास जी पिंड सुखना वालों विखे महापुरशां दी श्रीमान 108 ब्रह्मलीन मंद बलदेव दास जी महाराज जिन्हां दी पहली वर्षी दे निमित्त पिछली 1 तरीक तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अखंड पाठां दी लड़ी प्रारंभ करवाई अते जिस दे अज संपूर्ण भोग पाए भोग तो उपरंत खुले पंडाल दे विच कथा कीर्तन संत महापुरशां दे वचन प्रवचन होए अते संगतां नूं सिमरन दे नाल भजन दे नाल बंदगी दे नाल सो साडे सत्कारयोग श्री मानिक स्वाट मंत रविंद्रदास जी महाराज अते साडे वड्डे गुरपाई श्री मानिक स्वाट मंत विवेकानंद जी महाराज जस्सी पौ वाले ने रल मिल के बड़े सुचजे ढंग दे नाल बड़े प्रेम दे नाल सत्कार दे नाल नगर पंचायत नगर निवासी अते आले दल दी संगत दे सहयोग दे नाल इस समागम नूं बहुत ही प्रेम दे नाल शब्द दे नाल निपरे चाड़िया दूरों नेड़ों महापुरश आए हर रोज़ भंडारा कथा कीर्तन इत्थे होया संगतां नूं नाम दे नाल सिमर दे नाल भजन बंदगी दे नाल यह स्थान साड़ा बड़ा प्राचीन स्थान है जिते समय समय से महापुरशां ने तप अते तपस्या की जिन्हां दीआं महापुरखां दीआं समाधां इत्थे मौजूद ने ते अज भी कला नगरी नहीं इलाके की सारी संगत इस स्थान के उपर अथां शरदा रखती है अते अपनियां सुखां कामना की पूर्ति होण तों बाद इत्थे अपनी इच्छा के अनुसार सहज पाठ श्री अखंड पाठ साहिब प्रकाश करवा के संपूर्ण भोग पाउंदे है अते इत्थे आ के अपने सुखां की पूर्ति होके ते नमस्तक हुंदे है अपनी डंडौत करदे आ मत्था टेकदे आ तो इत्थे बाबा भीरमदास जी दे इस स्थान दा साडा बड़ा प्राचीन अते विलखण इतिहास है कि जो भी इत्थे सच्ची शरधा दे नाल भावना दे नाल आउंदा वो इत्थों खाली हथ कदे नहीं मुड़िया वो हमेशा इत्थों अपनी कामना की पूर्ति करके मुड़िया सो साडे स्थान इसे तरह तरक्की करदा रहे
संगत इस तरह इस तरह जुड़ी रहे। यही साड़ी महाराज अगे परमात्मा अगे अरदास बेनती है कि साडे मौजूदा गद्दी नशीन श्री मानिक स्वार्थ महंत लखविंदर दास जी महाराज तथा इन्होंने समूह शिष्य नगर पंचायत नगर निवासी ऐसे तरह रल मिल के साड़ी संतान की चढ़ती कला के लिए उदास भेग की चढ़ती कला की कार्य करते रहेंगे। साड़ी आशा यही कामना है। तो जिन्हिया भी संगत जिन्हें भी महापुरश आए मैं अपने वालों महंत लखविंदर दास जी वालों श्री मान महंत विवेकानंद जी वालों श्री मान महंत मुरारी दास जी वालों और साडे सत्कारयोग श्री मान महंत रेंकूनी जी वालों सारे महापुरशां नूं सारी संगत नूं जी आया आखदा सब का बहुत बहुत धन्यवाद करदा। बोल जगत गुरु श्री चंद्र भगवान की जय।